ओ तांत्रिक, तांत्रिक भाई साहब, ओ गांडू मादरचोद। तेरी इतनी हिम्मत लड़के जो मेरी तपस्या भंग कर दी, मेरी चुड़ैल और आत्माओं से कनेक्शन तोड़ दिया। मादरचोद, अगर आपका तेरे मुंह से दोबारा बलि की बात लग रही है ना कि एक को बलि देनी पड़ेगी ना, बलि देनी पड़ेगी, तो नहीं तेरी गांड औंधी करके गांड पर डंडा बजाऊंगा। और वो सागा वागा भी मत करता रहिए, नहीं काटूंगा बहुत। बड़ो तेरा एक शब्द के पीछे सागा वागा करे तू। सागा सागा क्या बात है, सागा ना क्या बात है, सागा क्या करने आई है, सागा ना सागा।